السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. محترم سامعین، ہر بدھ کی شام 9:30 بجے ہماری آپ سے ملاقات ہوتی ہے ہمارے اس پروگرام کو لے کر، جس کا عنوان ہے نیک لوگوں کی صحبت میں، جس پروگرام میں ہم آپ کے سامنے پچھلے 2 مہینوں سے تقریباً حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علی مجمعین میں سے کسی نہ کسی کی سیرت و سوانح حیات کو آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، اور یہ سلسلہ جیسا کہ ہم نے بتایا انشاءاللہ تعالی تابعین تبع تابعین سے ہوتے ہوئے تاریخ میں گزری ہوئی مختلف نیک شخصیات، صالح شخصیات، اللہ والوں کا تذکرہ، ہمارے دور کے اور معاصر جو ہمارے زمانے کی جو معاصر شخصیتیں ہیں، انشاءاللہ تعالی ہم وہاں تک پہنچیں گے. لیکن ابتدائی چند مہینوں تک ہم اپنی گفتگو طبقۂ صحابہ میں محصور رکھیں گے، اس لیے کہ نیک لوگوں کا جو اعلیٰ سے اعلیٰ نمونہ ہے، صالحیت کا جو اعلیٰ سے اعلیٰ معیار ہے، تقوی کا جو اعلیٰ سے اعلیٰ پیمانہ ہے، وہ سب ہمیں حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین ہی میں دیکھنے کو ملتا ہے. ہم نے گزشتہ ملاقات میں آپ کے سامنے پیارے نبی کی لخت جگر حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے سلسلے میں گفتگو کی تھی. آج میں ایک ایسے صحابی کی سوال حیات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں جو صحابی کے گمنام صحابی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ان کا کام تو کجا، ہم میں سے بہت سارے ایسے ہیں کہ ان کا نام بھی نہیں جانتے ہوں گے، اور مجھے لگتا ہے کہ جب میں ان کا نام ذکر کروں گا تو آپ میں سے یا ہم میں سے بہت سوں کو یوں لگے گا کہ یہ نام ہم پہلی مرتبہ سن رہے ہیں. یہ ہیں صحابی رسول حضرت جلیبیب رضی اللہ عنہ. حضرت جلیبیب رضی اللہ عنہ جو طبقہ صحابہ کے گمنام صحابی ہیں، بڑے غریب تھے، بڑے گمنام تھے، بڑے بد شکل تھے، بد صورت تھے. بتائیے کہ معاشرے میں ایسے لوگوں کو کون گنتا ہے جو غریب ہوں، گمنام ہوں، گمنام خاندان سے تعلق رکھتے ہوں، بد شکل ہوں، بد صورت ہوں. ایسے لوگوں کے وزن کو کون محسوس کرتا ہے، اور ایسے لوگوں کو معاشرے میں کون اہمیت دیتا ہے؟ مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کے میزان میں، شریعت کے میزان میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک، شریعت کے نزدیک لوگوں کی قیمت ان کے حسب و نسب کو دیکھ کر طے نہیں ہوتی، ان کی رنگ و نسل کو دیکھ کر طے نہیں ہوتی، ان کی مالی حیثیت کو دیکھ کر طے نہیں ہوتی. شریعت کے میزان میں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک لوگوں کی قیمت دلوں کے تقوی کی بنیاد پہ طے ہوتی ہے. ان اللہ تعالی لا ينظر الى اموالکم ولا الى صورکم ولكن ينظر الى قلوبکم. اللہ تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا ہے، تمہارے چہروں کو نہیں دیکھتا ہے، تمہاری مال و دولت کو نہیں دیکھتا ہے، اللہ تو تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے. حضرت جلیبیب رضی اللہ عنہ کے پاس مال نہ تھا، دولت نہ تھی، حسن و جمال نہ تھا، خوبصورتی نہ تھی، حسب نسب نہ تھا، تعلقات نہ تھے، عہدے اور مناصب نہ تھے، پر ان کے پاس جو چیز تھی وہ ان کے دل میں پائے جانے والا ایمان تھا، جس نے انہیں اللہ کے نزدیک بھی بڑا قیمتی بنا دیا تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظروں میں بھی انہیں محترم بنا دیا تھا. اپنے ایمان کے سبب حضرت جلیبیب رضی اللہ عنہ کو
प्यारे नबी की मोहब्बतें हासिल थी, प्यारे नबी का तकर्रुब हासिल था, प्यारे नबी इन्हें अपने से करीब रखते थे, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये मोहब्बत करते थे, प्यारे नबी भी उन्हें वैसे ही टूट कर चाहते थे। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसियत है, आपका अखलाक है, आपका किरदार है। मुआशरे के ज़ईफों को, मुआशरे के कमजोरों को, मुआशरे के नादारों को, जिनकी मुआशरे में कोई अहमियत नहीं होती थी, ऐसे गरीब और ऐसे नादार जब प्यारे नबी के दरबार में पहुंचते थे तो उन्हें जिंदगी में पहली मर्तबे अपनी अहमियत का एहसास होता था कि इस जमीन पर हमें भी अहमियत देने वाले कुछ लोग मौजूद हैं, इस जमीन पर हमारे वजन को महसूस करने वाले भी मौजूद हैं। और ये वजन उन्हें महसूस होता था प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन रहमत में। हजरत जुलैबीद प्यारे नबी से बड़ी मोहब्बत करते और प्यारे नबी भी इनसे वैसी ही मोहब्बत करते। एक मर्तबे प्यारे नबी ने अज़रा है मोहब्बत इनसे फरमाया, कहा कि जुलैबीब शादी नहीं करोगे? हजरत जुलैबीब ने कहा वमन युज़व्विजुनी या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के नबी, मुझ बेकीमत और बेवजन इंसान को कौन अपनी लड़की देगा? प्यारे नबी ने कहा कि जुलैबीब, मैं तुम्हारी शादी की और तुम्हारी निकाह की जुस्तजू करूंगा। एक अंसारी सहाबी प्यारे नबी की खिदमत में आए, अपनी बेटी का रिश्ता प्यारे नबी के लिए पेश करते हुए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरा मशवरा यह है, अपनी बेटी का निकाह मेरे इस सहाबी जुलैबीब से करा दो। सहाबी ने कहा अल्लाह के नबी, मैं अपनी बीवी से मशवरा करता हूँ, मशवरा करके अपना फैसला सुनाता हूँ। हजरत जुलैबीब मदीने के मुआशरे में मारूफ थे कि इनका कोई हसब व नसब नहीं, काबिल जिक्र हसब व नसब नहीं, बदशक्ल, बदसूरत, गरीब। अंसारी सहाबी अपनी अहलिया के पास गए, मशवरा किया, अहलिया भी तैयार ना हुई, कहा कि अपनी कीमती बेटी को जुलैबीब की निगाह में कैसे दे सकते हैं। दोनों मियां बीवी ने यह तय किया कि प्यारे नबी को नफी में जवाब देंगे, कह देंगे कि अल्लाह के नबी, हम माजरत खा हैं, जुलैबीब को हम अपनी बेटी नहीं दे सकते और हम आपकी इस ख्वाहिश को न पूरी करने पर आपसे माजरत खा हैं। ये जवाब देने का मियां बीवी ने तय किया। इतने में बेटी के कानों में आवाज पड़ गई, माँ बाप में जो गुफ्तगु की थी, माँ बाप में जो मशवरा हुआ था, बेटी के कानों में आवाज पड़ गई। बेटी ने माँ बाप से कहा कि प्यारे नबी को क्या जवाब देने जा रहे हो? कहा कि बेटा माजरत करने जा रहे हैं। बेटी ने कहा कि नहीं अब्बा जान, ऐसा मत कीजिए, प्यारे नबी की ख्वाहिश है, प्यारे नबी का हुक्म है, जुलैबीब चाहे जैसे भी हो मेरा निकाह उनसे करवा दीजिए, क्योंकि मुझे अल्लाह की जात पे भरोसा है कि लन युज़य्यअनी अल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे हरगिज़ हरगिज़ ज़ाया नहीं करेगा। अल्लाहु अकबर। बेटी के इस जज्बे को देखकर, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इस वफादारी को देखकर वालिदैन भी तैयार हो गए और बिलाखिर उन अंसारी सहाबी की इस वफादार बेटी का निकाह हजरत जुलैबीब रजी अल्लाह अन्हु से कर दिया गया। निकाह के बाद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दिल से बड़ी दुआ दी, कहा اللهم صب عليها الخير صب ولا تجعل في عيشها قد, कहा कि अल्लाह अपनी इस बंदी पर जिंदगी में खैर की बारिश बरसा, रहमत की बारिश बरसा, और इसकी जिंदगी में उसे कोई माली मशक्कत और कोई फकरो फाका न दिखा। प्यारे नबी की दुआएं लेकर इस जोड़े ने अपनी जिंदगी का आगाज किया। चंद ही दिन गुजरे थे, ये गजवे पे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकलना पड़ा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इस गजवे और इस जंग में हजरत जुलैबीब भी निकल गए। जंग खत्म हुई, जंग खत्म होने के बाद नतीजे का जायजा लिया जा रहा था। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा मन तफ्तीदून, पूछा के लोगों देखो किस किस को गुम पाते हो? सहाबा ने कई नाम लिए, फुलानुन व फुलानुन व फुलानुन, अल्लाह के नबी फलां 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 सहाबी को हम गुम पा रहे हैं, वो शहीद हो गए थे। फिर उनको ढूंढ लिया गया, फिर आपने पूछा वमन तफ्तीदून,
कहा कि और देखो कि कौन किस किस को गुम पा रहे हो। सहाबा ने कहा कि नहीं अल्लाह के नबी, अब तो सबका हिसाब मिल चुका है, सब मालूम है कि कौन जिंदा बचे हैं और कौन वफात पा चुके हैं, कौन शहीद हो चुके हैं। प्यारे नबी ने फरमाया लकिन्नी अफ़्क़िदु जुलैबीबा, कहा कि नहीं एक मेरे सहाबी मुझे नजर नहीं आ रहे हैं, जुलैबीब मुझे दिखाई नहीं दे रहे हैं। कहा कि जाओ जुलैबीब को ढूंढ लाओ। कुर्बान जाइए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नखलाक पर। सफर में भी आपने जुलैबीब को याद रखा, जंगो जिदाल में भी आपने जुलैबीब रजी अल्लाह अन्हु को याद रखा, किसी का जहन इन सहाबी की जानिब नहीं गया, प्यारे नबी ने याद रखा। सब कह रहे थे कि सबका हिसाब मिल चुका है, सब मौजूद है, प्यारे नबी ने कहा नहीं मेरे एक सहाबी मुझे नजर नहीं आ रहे, जुलैबीब नजर नहीं आ रहे। कहा कि जाओ देखो जुलैबीब कहाँ है। मैदान जंग में देखा गया, जायजा लिया गया तो देखा गया कि सात काफिरों की लाशें पड़ी हैं और उनके उनके पहलों में हजरत जुलैबीब भी शहीद होकर उनकी लाश गिरी पड़ी है। गोया पहले इन्होंने इन सात काफिरों को मारा था और बिलाखिर वो खुद शहीद कर दिए गए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इन्हें लाया गया, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपनी दोनों हाथों पे उनकी लाश को उठा लिया, उठाकर कहने लगे हुवा मिन्नी व अना मिन्हु, जुलैबीब मुझ में से हैं और मैं जुलैबीब में से हूँ। यानी आपने हजरत जुलैबीब रजी अल्लाह अन्हु की शहादत पर अपने जज्बात का इजहार फरमाया और ये कहा कि जुलैबीब से मुझे निस्बत खास है, जुलैबीब से मुझे ताल्लुक खास था, जुलैबीब से मुझे रिश्ते खास था, जुलैबीब से मुझे कल्बी ताल्लुक था, हुवा मिन्नी व अना मिन्हु। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगरानी में हजरत जुलैबीब रजी अल्लाह अन्हु को वहीं दफन कर दिया गया। मोहतरम सामईन और सामियात, हजरत जुलैबीब रजी अल्लाह अन्हु एक गुमनाम सहाबी, लेकिन देखो कि इनकी जिंदगी से हासिल होने वाले सबक कितने अजीम हैं। हजरत जुलैबीब की जिंदगी समाज और मुआशरे के गरीबों को यह पैगाम देती है कि तुम महज अपनी गुर्बत की वजह से अपने आप को मामूली न समझो, अपनी मैले लिबास और मैले कपड़ों की वजह से अपने आप को हकीर न समझो, अपने गुमनाम खानदान की वजह से अपने आप को हकीर न समझो। तुम्हारी कीमत अल्लाह तबारक व तआला के पास ईमान की बिना मुतय्यन होती है। अगर तुम अपने दिलों में ईमान पैदा कर लोगे, तक्वा पैदा कर लोगे तो अल्लाह की नजरों में तुम बड़े मोहतरम हो जाओगे, चाहे जमीन वाले तुम्हें अहमियत दें कि न दें। गरीबों के लिए हजरत जुलैबीब की जिंदगी ये पैगाम रखती है और मालदारों के लिए हजरत जुलैबीब रजी अल्लाह अन्हु की जिंदगी ये पैगाम रखती है। मालदारों को हजरत जुलैबीब की हयात यह सबक देती है, किसी को उसके काले रंग की वजह से हकीर न समझो, किसी को उसकी गुर्बत की वजह से हकीर न समझो, किसी को उसके गुमनाम खानदान की वजह से हकीर न समझो, किसी को उसकी शक्ल और सूरत की वजह से हकीर न समझो। हो सकता है जिसको तुम हकीर समझ रहे हो अल्लाह की नजरों में वो बड़ा कीमती हो और तुम अल्लाह की नजरों में हकीर हो जाओ एक मोमिन और मुसलमान को हकीर समझने की वजह से। दुनिया वाले चाहे लोगों को तोलने और वजन करने के, दुनिया वालों के पास कोई भी मेयार हो, जैसा भी मेयार हो, हम ईमान वालों का मेयार अलग होना चाहिए। हम लोगों को उनकी शक्ल और सूरत पे नहीं तोला करते, हम लोगों को उनकी माल और दौलत के पे वजन नहीं किया करते, हम लोगों को अखलाक, किरदार, कैरेक्टर, ईमान और तकवे की बुनियाद पे तोला करते हैं और तोलना चाहिए। हजरत जुलैबीब रजी अल्लाह अन्हु की जिंदगी में खवातीन के लिए भी बड़ा पैगाम है। हजरत जुलैबीब रजी अल्लाह अन्हु की जो अहलिया थी, अंसारी सहाबी की वो वफादार बेटी, जिन सहाबिया ने के प्यारे नबी की ख्वाहिश का इतना लिहाज रखा कि जुलैबीब रजी अल्लाह अन्हु की गुर्बत और उनके बदशकल होने की वजह से माँ बाप माजरत करना चाह रहे थे, पर वफादार बेटी ने प्यारे नबी के अरमान और प्यारे नबी की ख्वाहिश का लिहाज रखकर इतनी बड़ी कुर्बानी दी कि बदशकल जुलैबीब रजी अल्लाह अन्हु के साथ निकाह करने के लिए तैयार हो गई। गरीब जुलैबीब रजी अल्लाह अन्हु के साथ निकाह करने के लिए तैयार हो गई। गुमनाम हसब व नसब रखने वाले जुलैबीब रजी अल्लाह अन्हु के साथ निकाह करने के लिए तैयार हो गई। बेवजन जुलैबीब रजी अल्लाह अन्हु के साथ निकाह करने के लिए तैयार हो गई। क्यों? महज अल्लाह उसके रसूल की रजामंदी की खातिर। ये चीज
मुसलमान खवातीन को पैगाम देती है, खुसूसन वो खवातीन जो इज़्दवाजी जिंदगी में मुसीबतों से आफतों से गुजरती हैं, कि इज़्दवाजी जिंदगी में शोहर की के साथ जो गुजरने वाली जिंदगी में जो तकलीफें आती हैं उस पर सब्र करने का अंजाम हमेशा बेहतर ही होता है। हजरत जुलैबीब के हवाले से जितनी रिवायतें आई हैं उसमें बताया जाता है इन खातून सहाबिया जो कि हजरत जुलैबीब की अहलिया की जौजा थी, चूंकि प्यारे नबी के अरमान का लिहाज रखकर इन्होंने कुर्बानी दी, जुलैबीब रजी अल्लाह अन्हु से निकाह किया था और जिंदगी का आगाज प्यारे नबी की दुआओं से हुआ था और प्यारे नबी ने इनके हक में दुआ दी थी कि अल्लाह इस खातून पर तो रहम खैर खैर और रहमत की बारिश बरसा देना। इस दुआ का नतीजा ये हुआ, हजरत जुलैबीब तो शहीद होकर अल्लाह को प्यारे हो गए और इन खातून को यह शरफ मिला कि एक शहीद की बेवा हुई। और सहाबा फरमाते हैं आम तौर पे बेवा के साथ गुर्बत का तसव्वुर आता है, लेकिन चूंकि इस खातून सहाबिया के साथ प्यारे नबी की दुआएं थी और दुआ भी किस चीज की, अल्लाहुम्मा सुब्बा अलैहल खैर सब्बा, अल्लाह इस खातून पर खैर की बारिश बरसा, रहमत की बारिश बरसा, अल्लाह ने इतना नवाजा इतना नवाजा। सहाबा कहते हैं मदीने की बेवा औरतों में इस खातून से ज्यादा मालदार कोई औरत न थी। सहाबा फरमाते हैं बेवा औरतों के सिलसिले में ये लेने ही का तसव्वुर आता है, लेकिन प्यारे नबी की दुआ की बदौलत फरमाते हैं मदीने में कोई बेवा उतना खर्च करने वाली न थी जितना खर्च के हजरत जुलैबीब रजी अल्लाह अन्हु की ये बेवा बीवी किया करती थी रजी अल्लाह अन्हा। ये दुआए नबवी का नतीजा है। ये तो उन्होंने प्यारे नबी की अरमान का लिहाज रखकर जो कुर्बानी दी उसका सिला और नतीजा दुनिया में उन्होंने देखा कि अल्लाह ने उनके मालो दौलत में ऐसी बरकत अता फरमाई और बेवगी के साथ मालदारी। आमतौर पे बेवगी के साथ बेवा औरतों के साथ गुर्बत ही का तसव्वुर आता है, लेकिन ये ऐसी बेवा औरत थी कि मदीने की सबसे मालदार तरीन बेवा औरत और मदीने में सबसे ज्यादा खर्च करने वाली बेवा औरत करार पाई। तो ये सहाबा की जिंदगियां हैं जो हमारे लिए और आपके लिए बड़े सबक अपने अंदर रखती हैं। इनसे हमें रोशनी हासिल करना चाहिए जिंदगी में, हर लम्हा हर सांस इन जिंदगियों से हमें रोशनी हासिल करते रहना चाहिए और उससे अपनी जिंदगियों को मुनव्वर करने की कोशिश भी जो है करते रहना चाहिए। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह ताला मुझ कहने वाले को और आप सभी सुनने वालों को हजरत सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। और मैं इस ऐलान पर अपनी गुफ्तगू खत्म कर रहा हूं। पिछले दो महीनों से हर बुध की शाम 9:30 बजे हमारा यह प्रोग्राम हुआ करता था, अब चूंकि माह रमजान की आमद है माह रमजान में हमारा यह प्रोग्राम नहीं होगा, फिर हमारा यह सिलसिला इंशाअल्लाह रमजान बाद से इंशाअल्लाह शुरू होगा। और जब यह सिलसिला रमजान बाद शुरू होगा हम आपको जरूर इत्तला करेंगे और इत्तला करके ही शुरू करेंगे। तब तक के लिए हम आपसे इजाजत चाहते हैं, दुआ है कि अल्लाह ताला माह रमजान की हम सबको कदर करने की तौफीक अता फरमाए और ज्यादा से ज्यादा उसकी इबादतों बंदगी करने की सआदत से हम सबको मालामाल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। व आखिरु दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।